अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं इरफान इलेक्ट्रिकल टेक। तो दोस्तों आज हम कैपेसिटर के बारे में बात करेंगे। तो कैपेसिटर के बारे में बात करने का मकसद मेरा ये है कि आजकल ये पंखों का सीज़न चल रहा है, गर्मियाँ आ रही है और गर्मियाँ आ नहीं रही है, आ चुकी है दोस्तों, बहुत गर्मी लग रही है। तो जब भी गर्मी होती है तो इन्हीं चीज़ों की तरफ ज़्यादा तवज्जो होती है और पंखों का बहुत ज़्यादा मसला हो जाता है। पहले साल ये सही चल रहा था, उसके बाद जो है ये साल जब चलाओ तो ये बिल्कुल स्लो चलता है और बिल्कुल हवा नहीं दे रहा दोस्तों। तो सबसे बेसिक चीज़ मैं बताऊँ दोस्तों कि इनमें कैपेसिटर का मसला होता है और कैपेसिटर का मसला एक दूसरी बात है दोस्तों कि वोल्टेज का भी मसला होता है। लेकिन आपको नहीं पता कि यार वोल्टेज का मसला है या कैपेसिटर का मसला है, तो इस बारे में आप कन्फ्यूजन हो रहे हो तो आप ये वीडियो खुसूसी आप दोस्तों के लिए है। तो हम इस वीडियो में बताएंगे कि कैपेसिटर कैसे चेक किया जाता है, सही कैपेसिटर कैसा होता है और जो कैपेसिटर कमज़ोर हो जाता है उनकी क्या निशानी है दोस्तों। तो इस बारे में इस वीडियो में इस बारे में बात करेंगे। तो इससे पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ लाइक करें दोस्तों, और बेल आइकन बटन को प्रेस करें बिल्कुल ना भूलिएगा दोस्तों। तो चलते बिना टाइम वेस्ट किए इनकी तरफ कि इनको कैसे चेक किया जाता है और क्या क्या निशानियां हैं इनमें, कि सही वाला कैसा है और गलत वाला इसमें कैसा है दोस्तों। तो अभी जो है मैंने 3 कैपेसिटर लिया है और तीनों कैपेसिटर में से ये मेरे पास न्यू कैपेसिटर है और ये दो कैपेसिटर जो है पुराने हैं। ठीक है दोस्तों। तो अभी हम चेक करेंगे कि न्यू कैपेसिटर की क्या निशानी है और मतलब न्यू की आप छोड़ दीजिए दोस्तों, सही कैपेसिटर की क्या निशानी है, क्या कैसे चेक कर सकते हैं और ख़राब कैपेसिटर की किस तरह हम चेक कर सकते हैं। तो आपके पास इस तरह का अगर सीरीज़ वायर नहीं है, सीरीज़ लाइन नहीं है, तो सीरीज़ बोर्ड बनाने के लिए मैं इस चैनल पे मेरे पास वीडियोज़ मौजूद है। इस चैनल में आप डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा, तो आपने वहाँ से चेक करना है कि सीरीज़ बोर्ड कैसे बनाते हैं। उसके बाद दोस्तों आपके पास अगर सीरीज़ बोर्ड नहीं है तो फिर भी आपने इसी तरह सिंपल आपने बिजली के प्लग में इसी तरीके से आपने प्लग में दोनों वायर लगा के कैपेसिटर की, कुछ नहीं होता, कोई इसमें खतरे वाली बात नहीं है, आपने इस तरह लगा के चेक करना है। तो आप समझो कि ये जो दोनों पर मेरे पास ये जो दो चिमटे हैं, तो ये आप समझिए कि ये पलक की दो लाइनें हैं। थोड़ी सी जो स्पार्किंग यहाँ नज़र आनी चाहिए लेकिन इसकी ये भी नहीं हो रही। फिर भी आप जो है इसके बाद यहाँ से ऐसे आपस में टच कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर अगर कोई स्पार्किंग या इसमें कोई शॉर्ट का आवाज़ आ रहा है तो वो आवाज़ ने आप डिटेक्ट करना है अपनी ही कानों से कि आवाज़ मतलब ज़्यादा है या कम है। ठीक है दोस्तों, तो ये बिल्कुल डेड है तो इसको मैं चेक भी नहीं करूँगा। दूसरा ये मेरे पास कोई पुराना कैपेसिटर है तो उसकी जो थोड़े वायर है ये मैं काट के निकाल देता हूँ ताकि साफ हो चेक करने के लिए। तो उसके बाद जो दोस्तों इसके बाद हमने वायर लेनी है इसी तरीके से, यहाँ पे हमने टच करना है और एक यहाँ पे हम टच करना। आपने यहाँ टच करते वक्त ध्यान देना है, यहाँ पे कुछ इसमें चिंगारी आ रही है नहीं आ रही है, ये आप देख सकते हैं चिंगारी निकल रही है दोस्तों, ये देख सकते हैं। अगर कैपेसिटर गुजारा भी हो तो ये होना चाहिए, अगर ये भी नहीं है तो बिल्कुल डेड है कैपेसिटर। तो ये स्पार्किंग हो रही है, फिर भी हम अभी चेक करते हैं कि कमज़ोर है नहीं है। अभी तो ये सही है, मतलब ख़राब नहीं है, आपका पंखा चल सकता है, लेकिन स्पीड कितनी स्पीड के साथ चल सकता है ये देखने के लिए हमने इस तरह किया। अभी इसमें चार्जिंग लोड हो चुकी है दोस्तों। तो ये आप इसमें हाथ लगाना खतरे से खाली नहीं है दोस्तों, आपको बहुत ज़बरदस्त करंट लग सकता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 400 वोल्ट एसी इसमें स्टोर हो चुके होते हैं। तो आपने अगर हाथ लगाया तो आपको 400 वोल्ट का झटका लग सकता है। ठीक है दोस्तों, इसमें मरने वाली कोई खतरा नहीं है, लेकिन फिलहाल आपको झटका लग सकता है बहुत ही खतरनाक। तो आपने इसी तरीके से आप भी देख सकते हैं, यहाँ पर आपने चार्ज की स्टोर करने के बाद यहाँ किसी भी पेशकश इसमें कोई स्केल मतलब लोहे का स्टील का कोई भी चीज़ लेके आपने यहाँ पे दोनों को शॉर्ट करना है। अगर शॉर्ट करते वक्त इसमें सही ज़बरदस्त इसमें शॉर्ट की आवाज़ आ रही है तो आपने आवाज़ नोट करना है, आवाज़ ज़्यादा है तो मतलब सही है, आवाज़ अगर कमज़ोर है शॉर्ट का तो आप समझिए कि कैपेसिटर का कमज़ोर है। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल भी इतनी सी कमज़ोर आवाज़ आ चुका है इसका। लेकिन आपने एक बार नहीं चेक करना, आपने 4 5 10 बार मतलब आप चेक करना है। कभी कभार कम दिखाता है, कभी ज़्यादा दिखाता है, तो आपने वापस चार्ज करना है उसको और फिर आपने इसी तरह से टच करना है। यहाँ देख सकते हैं आप, सिर्फ हल्की सी इसमें टच की आवाज़ आ रहा है, ये देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल कमज़ोर सा आवाज़ आ रहा है दोस्तों। और आपने यहाँ भी देखना है दोस्तों कि ये जहाँ मैंने इसको टच किया था स्केल पर, यहाँ पर जो शॉर्ट की निशानात है, ये थोड़ा अंधेरा हो रहा है मुझे, यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी ये जो शॉर्ट हो चुकी है इसी साइड की, ये मतलब शॉर्ट के निशानात है। तो यहाँ भी आपने देखना है कि ये कितनी हद तक कमज़ोर है, सही है या मतलब बिल्कुल ऐसे साफ करने पर ख़त्म हो रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ गुजारा है। तो इसका मतलब है ये कैपेसिटर सही नहीं है, मतलब ख़राब भी नहीं है, लेकिन स्पीड का आपकी पंखे में स्पीड का काम ये बिल्कुल नहीं करेगा, बस चलेगा, लेकिन ये स्पीड आपकी पंखे के लिए नहीं दे सकता। ठीक है दोस्तों, तो आपने ये चेक करना है। अभी मैं न्यू कैपेसिटर ले लेता हूँ, इसी तरीके का आप देख सकते हैं। तो आपने इसी तरीके से, मैं न्यू का मतलब ये कि आपने इस चेक करने का तरीका मैं बता रहा हूँ उसमें कि इसकी जो शॉर्ट है ये कितनी हद तक दिखा रहा है। ये स्पार्किंग आप देख सकते हैं इसमें ये आ रही है, लेकिन उसके बाद जो यहाँ हमने टच करके यहाँ पे देखना है कितनी स्पार्किंग दे रहा है। ठीक है दोस्तों, आवाज़ इसका देख सकते हैं और इसका नीचे निशान आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त वेल्ट हो गया इस पर।
ये देख सकते हैं आप, ये ठीक है दोस्तों। तो इसी तरीके से आपने अपना कैपेसिटर चेक कर सकते हैं, और यहाँ निशानात को देख के अगर आप आवाज़ की पहचान नहीं कर सकते तो इसी तरीके से कोई आपने स्टील का कोई भी मतलब कोई भी बर्तन ले सकते हैं, कोई इस तरह पथरी कुछ भी ले सकते हैं कि यहाँ पर आपका शॉर्ट का निशान दिख सके। तो आपने हर कैपेसिटर के यहाँ पे देखना है कि कौन से कैपेसिटर के यहाँ निशानात ताज़ा हो रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ जो निशानात ये अगर ताज़ा हो रहे हैं तो इसका मतलब है आपका कैपेसिटर सही है, और अगर ये निशानात ख़राब आ रहे हैं और बिल्कुल हल्के आ रहे हैं तो वो कैपेसिटर कमज़ोर है, ठीक है दोस्तों। तो आज का ये वीडियो इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों? अगर पसंद आ गया वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो आज के लिए ही इतना ही दोस्तों, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।